था, वो ताकत चाहिए तो था। वॉशिंग मशीन में आप भी चले नहीं, वॉशिंग मशीन में नहीं गया। कि अब भारतीय आप भी- जनता अब- पार्टी के पास कोई वॉशिंग मशीन नहीं है। नहीं है। नहीं है, कोई वॉशिंग मशीन नहीं है। ये वॉशिंग मशीन जो है कांग्रेसियों के पास है। भारतीय जनता पार्टी के पास ऐसा कोई वॉशिंग मशीन नहीं है। भारतीय जनता पार्टी का स्पेशल एहसान है मनीष कश्यप के ऊपर। अपना पुराना मैं नहीं, अपना पुराना जब मैं वीडियो जेल देखते के हैं, अंदर था मनीष, तो मनीष, शुभांकर मनीष, मिश्रा मनीष। ने मेरे लिए अनेकों वीडियो बनाया है। भारतीय जनता पार्टी के अनेकों नेता ने मेरे लिए आवाज उठाया। हाँ। उन लोगों का एहसान था। विपक्ष ने भी और उठाया। विपक्ष ने नहीं नहीं उठाया, किसी नेता ने नहीं उठाया। मेरे बड़े मित्र हैं जो गैर भाजपाई हैं। हाँ। गैर भाजपाई हैं। हाँ। और भाजपा को समर्थन नहीं करते हैं। हाँ। जब आप पर एनएसए लगा। हाँ। तो उन्होंने भी सार्वजनिक तौर पर ट्विटर पर लिखा। हाँ। कि मनीष के ऊपर एनएसए लगाना चलिए, राजनीतिक द्वेष से था और आपको देशव्यापी समर्थन मिला। पॉइंट ये नहीं है। मैं उनको आप- धन्यवाद देना नहीं, चाहता हूं। पॉइंट ये